यकीन मानिए, आप पहली नजर में पहचान नहीं पाएंगे इस पक्षी को। शैतान की तरह दिखता है ये पक्षी। खूबियां ऐसी अनोखी कि ऐसी आवाज सुनकर खड़े हो जाएंगे रोंगटे। ये पक्षी पेड़ पर इस प्रकार दिखता है जैसे किसी पेड़ का टूटा हुआ हिस्सा हो। इसकी आवाज इतनी डरावनी होती है कि कोई आदमी एकदम से सुन ले तो वहीं बेहोश हो जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि यह पक्षी रात्रिचर होते हैं। यदि ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल